आज मैं आपको बच्चों के लिए कीमा बनाना सिखा रही हूँ। इसमें आप थोड़ा सा 2 चम्मच ऑयल के डालें, ज़्यादा नहीं। और इसमें जाएगा एक छोटे साइज़ का प्याज चॉप किया मैंने। ऑयल गर्म हो गया, इसमें मैं डालती हूँ। बहुत आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगी और 10 मिनट में बन जाएगा। और ये एक टमाटर है चॉप किया हुआ, आधा चम्मच हल्दी या आधा चम्मच नमक, और 1 चम्मच इसमें लहसुन पिसा हुआ डालना, और 1 पाउंड इसमें ना 1 पाउंड कीमा है वो इसमें डालूंगी। और इसको इसी के अंदर दम में रखूँगी और इसी में ये इसका अपना ही पानी जो है ना उसी में ये गल जाएगा। और फिर गल के बिल्कुल फर्स्ट क्लास कीमा तैयार हो जाएगा। आप बच्चों को, छोटे बच्चे नहीं स्पाइसी खाते तो आप इस तरह बना के दें, हेल्दी है। आपको मैं थोड़ी ये ऐसे इसको दम पे रख दें। इसमें पानी नहीं आपने ऐड करना, खाली कीमा डाल के मसाले में डाल दें, उसका अपना ही पानी है, उसी में वो सही हो जाएगा। ये देखिए कीमा बिल्कुल रेडी हो चुका है। ये बच्चों को आप दें, चावल के साथ दें, रोटी के साथ दें, हेल्दी है, वैसे स्पाइसी भी नहीं है और बच्चे खा भी लेते हैं आराम से। तो इसमें निकाल के आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये 10 मिनट में कीमा रेडी हो जाता है। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। थैंक यू।